हाय गाइस, क्या आप भी जर्मन गाड़ी चला रहे हो और आपकी गाड़ी में कॉइल का लाइट शो हो रहा है और आपको लग रहा है कि आपकी गाड़ी बिल्कुल पिकअप नहीं ले रही, आपका गाड़ी का टर्बो बंद हो चुका है, तो ये चीज़ ज़रूर आपके कार में चेक कर लेना एक बार। इसको बोलते हैं सोलोनाइट स्विच या N75 वॉल। ये वॉल का काम होता है आपके गाड़ी को टर्बो को बूस्ट करना। इसके अंदर 3 पाइप होते हैं, एक पाइप टर्बो में जाता है, एक पाइप अपने EGR में जाता है और एक पाइप होता है वो वैक्यूम का होता है। ये तीनों पाइप में से आपकी गाड़ी में से कुछ भी पाइप अगर कट गया हो या आपका ये सोलोनाइट स्विच ही पूरा शॉर्ट हो गया हो तो आपकी गाड़ी का टर्बो बिल्कुल नहीं चलेगा, इसकी वजह से आपकी गाड़ी पिकअप नहीं लेगी। तो एक बार ज़रूर ये चीज़ आप चेक करा लेना, आपकी गाड़ी में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो। थैंक यू। आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ फॉलो ज़रूर करना।